मैंने इसको अच्छी तरह से धो लिया और अब मैं इसको सही तरह काटूंगा। मैंने भी काट ली है और अब हम जेली बनाएंगे और हम अच्छी तरह अच्छी तरह हेलो। तो आपको मेरी आज की वीडियो अच्छी लगी तो सब्सक्राइब और लाइक कर देना और वीडियो शेयर कर देना।